हाय। आज हम गुड़ पाक बना के तैयार करेंगे। गुड़ पाक अक्सर हम हमेशा सर्दियों में ही बना के खाते हैं। बहुत ही फ़ायदेमंद होता है खाना। तो चलिए बहुत ही आसान तरीके से बना के तैयार करते हैं। तो इसके लिए मैंने ये 2 चम्मच देसी घी लिया है। अब हम ये गोंद लेंगे। तो ये मैंने आधा कप गोंद लिया है। अब इसे हम गरम घी में डाल के भूनेंगे। तो जब हमारा घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें 2 चम्मच गोंद डालेंगे और इस तरह से चलाते हुए भून लेंगे। गोंद को हम थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, एक साथ सारा नहीं डालेंगे। और गोंद भूनने के लिए हमेशा हम घी का इस्तेमाल करें। तो हमारा गोंद भी हल्का ब्राउन हो गया है, तो हमारा गोंद भून के तैयार हो जाता है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह से हम थोड़ा थोड़ा करके बाकी गोंद को भी भून लेंगे। तो मेरा गोंद भून के तैयार हो गया है। अब हम इस तरह से खलबत्ता लेंगे और इस तरह से इसे चूरा बना लेंगे। अगर आपके पास खलबत्ता नहीं हो तो आप कटोरी या गिलास का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आसानी से चूरा बन जाता है गरम गरम का। अब हम अपने मखाने भूनेंगे। कि मैंने 1 कप मखाने लिए हैं। अब हम इनको लगातार चलाते हुए भून लेंगे। तो मेरे मखाने भून के तैयार हो गए हैं। हम एक मखाना उठा के इस तरह से हाथ से तोड़ कर देख लेंगे। तो हमारे मखाने भी भून गए, इन्हें भी प्लेट में निकाल लेंगे। जिस तरह से हमने गोंद का चूरा किया था, मखानों का भी इसी तरह से चूरा कर लेंगे। मैंने तो चूरा हाथ से किया है, अगर आप चाहें तो मिक्सी में भी कर सकते हैं। अब हम अपना गुड़ पिघलाएंगे। तो ये मैंने 750 ग्राम गुड़ लिया है। अब इसे गरम करेंगे। हम गुड़ को पिघलाने के लिए पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। जैसे ही हमारा गुड़ गर्म होने लगेगा तो अपने आप पिघल के तैयार हो जाएगा। इस तरह से हल्का दबाव देते हुए आराम से पिघला लेंगे। गुड़ आसानी से पिघल जाता है। तो आप देख सकते हैं गुड़ भी पिघल के तैयार हो गया है। अब हम एक बर्तन लेंगे जिसमें हमें गुड़ पाक बनाना है। उसमें एक बड़ी छलनी रख देंगे और अपने गुड़ को छान लेंगे। गुड़ को छानना ज़रूरी होता है क्योंकि गुड़ में कई बार बहुत सारे तिनके होते हैं। अगर तिनके गुड़ पाक में आएंगे तो खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। तो इस तरह से हम बड़ी छलनी से छान लेंगे। आप चाहे तो आटा छानने वाली छलनी से भी छान सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जो भी तिनके थे वे निकल गए हैं। अब हम इसमें 1 कप तिल डालेंगे। तो ये मेरे छिलके वाले तिल हैं। आप चाहे तो बिना छिलके के भी ले सकते हैं। और आधा कप कटे हुए काजू, आधा कप कटे हुए बादाम, आधा कप अखरोट। ड्राई फ्रूट्स अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब 1 चम्मच ये सौंठ का पाउडर लिया है मैंने, जो सूखी अदरक का पाउडर होता है। और 1/4 चम्मच दालचीनी पाउडर। अब इन्हें एक बार मिक्स कर लेंगे। गुड़ पाक बनाते समय हम गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रखेंगे, नहीं तो हमारा गुड़ जल जाएगा। और बीच बीच में हम इस तरह से मिक्स करते रहेंगे। अब इसमें मैं आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल दूंगी। अब जो हमने गोंद और मखाने कूट के रखे थे उन्हें डाल देंगे। अब इन्हें भी एक बार गुड़ में अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो ये भी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम नारियल का बुरादा लेंगे। ये आराम से मार्केट में मिल जाता है। अगर आप ये नहीं लेना चाहते तो आप ताज़ी नारियल का बुरादा भी ले सकते हैं या फिर गोले को कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। इसी समय हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो आप देख सकते हैं ये बर्तन से बिल्कुल अलग हो गया है। तो हमारा गुड़ पाक बन के तैयार हो गया है। अब हम एक ट्रे लेंगे। इसमें 1 चम्मच देसी घी डाल दिया है और उसे चारों साइड फैला देंगे। अगर आपके पास इस तरह से ट्रे नहीं है तो आप थाली का इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
या फिर आप हल्का ठंडा होने के बाद उसके लड्डू बना दें। तो मैंने ये ट्रे में डाल दिया है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। अगर आपको पसंद आता है तो कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो हम अपनी 1 चम्मच लेंगे, उस पर हल्का घी लगा देंगे और उसके बाद इस तरह से प्लेन कर देंगे। तो हमने अच्छे से प्लेन कर दिया है इसको। अब हम इसे रूम टेम्परेचर तक ठंडा होने देंगे। तो हमारा ठंडा हो गया है। अब हम इसे चाकू की सहायता से काट लेंगे। तो आप पीस छोटे बड़े जैसे करना चाहें कर सकते हैं, ये बिल्कुल आपकी अपनी मर्जी है। और आप इसे 1 चम्मच के अंदाजे में खा के ऊपर से हल्दी वाला दूध पिए तो आप खांसी जुखाम से बचे रहेंगे पूरी सर्दियों। बच्चों को तो ज़रूर दें। तो हम एक बार आपको निकाल कर भी दिखा देते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा बनके तैयार हुआ है और बहुत ही आसान तरीके से बनके तैयार हो गया। तो आप गुड़ पाक ज़रूर बनाएं। अगर आप इस तरह से पीस ना जमाना चाहें तो आप इसके लड्डू भी बना सकते हैं। तो इस तरह से आप बर्फ़ी बना सकते हैं या फिर इस तरह से लड्डू बना सकते हैं। मैंने लड्डू भी बना के दिखा दिया है आपको। धन्यवाद।